हाँ तो गाइस मैं आइसक्रीम खा चुका हूँ। मैं आइसक्रीम खरीद चुका हूँ। देखिए आइसक्रीम अच्छी है। ठीक है, आगे मिलते हैं हम आपसे। तो गाइस अब हम अपने बिल्डिंग में आ चुके हैं। आइसक्रीम मस्त है। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करते हैं। टेक केयर एवरीवन एंड बाय बाय।